नो नो नो। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, ये रॉकेट को तो नहीं उड़ाएंगे, हम होममेड रॉकेट बनाए हैं। तो गाइस चलिए मैं आप सबको कैसे बनाया हूँ दिखाता हूँ। तो गाइस ये है हमारा होममेड रॉकेट, जो कि एक 10 रुपये का बोतल, कोल्ड ड्रिंक बोतल का मिल जाएगा। इसको मैं थोड़ा मॉडिफाई कर लिया हूँ। ये है रॉकेट और ये है लॉन्चर और ये है परफ्यूम। तो इस रॉकेट में हम क्या करें, परफ्यूम को थोड़ा डालकर हम लॉन्च करते हैं। तो गाइस वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ऑल कर देना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारे रगों में तो शेर का खून है, इसीलिए आप ऐसा कुछ भी घर पे ट्राई मत कीजिएगा। तो गाइस यहाँ पे मेरे पास स्पार्क प्लग है, जो कि मैं थोड़ा मॉडिफाई कर लिया हूँ। इसमें थोड़ा परफ्यूम डाल लेते हैं। तो गाइस इसमें थोड़ा अभी ऑक्सीजन देते हैं। तो गाइस हमारा लॉन्चर यहाँ पर रेडी हो गया है, तो इसको लॉन्च करते हैं। 1 2 3 गो। ये क्या, यह तो यहाँ पे गिर गया है। तो गाइस यहाँ पे थोड़ा मैं ज्यादा परफ्यूम दे देता हूँ। इसको अभी इसमें घुसाते हैं। नहीं, तो इसमें थोड़ा ऑक्सीजन दे देते हैं। तो यहाँ पे हम लॉन्चर को लगा लेते हैं। तो गाइस देखिए ये तो इस पास में ही गिर गया है। चलिए इसको थोड़ा ऊपर भेजते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट कर जरूर बताना। वीडियो को लाइक करना। तब तक हम अगले वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।